अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ ख्वाजा कामरान मुल्तान गोट फार्म से। आज एक नए टॉपिक के साथ थोड़ा सा डिले हो गई वीडियो, कुछ मसरूफियात थी, फॉर्म पर थोड़े से काम थे, बारिशें वगैरह हो रही हैं, इस वजह से वीडियो नहीं बना सका था। आज एक नए टॉपिक के साथ आया हूँ। काफ़ी ज़्यादा इसकी कॉल्स आ रही थी मुझे और मैसेजेस आ रहे थे कि जी इस टॉपिक पे आप वीडियो बनाएं। वीडियो ये है कि बकरों और बकरियों को जो मोशंस लग जाते हैं और बाज़ मोशंस का पता भी नहीं होता किस वजह से लगे हैं, तो उसका इलाज क्या है। ये बड़ा ख़तरनाक है मामला, क्योंकि जैसे ही मोशंस लगते हैं बकरे और बकरियां जो हैं वज़न गिराना शुरू करते हैं। पहले तो कोशिश करें कि आपको पता होना चाहिए कि बकरों और बकरियों को मोशंस लगे क्यों हैं, किस वजह से लगे हैं। गंदम खा ली है ज़्यादा या फिर कोई और मसला हो गया, उसका पता नहीं तो फिर उसका ट्रीटमेंट सही हो जाता है। तो ये आज का हमारा टॉपिक है। तो सबसे पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूँगा, जो नए व्यूअर्स हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और इसको शेयर भी करें। और आते हैं अपने टॉपिक की तरफ। टॉपिक है जी बकरों और बकरियों को मोशंस जो लगते हैं उनका इलाज क्या। पहले आपको मैं इसका एक देसी टोटका बताऊंगा। देसी टोटका अप्लाई कीजिएगा, ये ज़्यादातर अप्लाई कीजिएगा आप गर्मियों में, जब गर्मियाँ हों बहुत ज़्यादा। तो उसके लिए आपने कोशिश करनी है कि आपने लेना 2 चम्मच दही, 2 चम्मच या 3 चम्मच टेबल स्पून यानी कि चावल खाने वाला चम्मच दही लेना है। दही में आपने थोड़ा सा ऐसे 3 सीसी या 4 सीसी आपने दही के साथ आपने पानी डालना है। फिर उसमें आपने 5 सीसी जो है वो डालना है सरसों का ऑयल। सरसों का ऑयल डालना है। आपने इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेना। इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेना। अगर गर्मी ज़्यादा हो तो आपने पहले तो दही ठंडा होना चाहिए। दही ठंडा होगा तो उसका इफेक्ट ज़्यादा जल्दी होगा। अगर दही ठंडा नहीं है तो छोटी सी इतनी एक बर्फ़ की गिल्टी उसमें डाल दें ताकि वो थोड़ा सा उसको अच्छी तरह ठंडा कर लें। तो ये आपने एक दफ़ा का ट्रीटमेंट, ये एक दफ़ा आपने उसको पिला देना है, शाम को एक दफ़ा फिर ऐसे ही बना के पिला देना है। तो उम्मीद है कि तीसरी खुराक से पहले आराम होगा इंशाल्लाह। फिर उसके बाद दूसरी चीज़, इसमें मेडिसिन बहुत सारी होती हैं। नो स्कोर के नाम से है, स्कोर एक्स के नाम से है, सल्फा डायमोडिन के नाम से है। ये मेडिसिन भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो मैं जो मेडिसिन एडवाइस करूँगा स्कोर एक्स के नाम से एडवाइस करूँगा, क्योंकि उसका रिजल्ट अच्छा है। अब वो बकरी की एज के ऊपर भी डिपेंड करता है। अगर बड़ी बकरी है तो आपने उसको 35 सीसी स्कोर एक्स सिरप और उसमें आपने 5 सीसी सरसों का तेल, 5 सीसी सरसों का तेल और या 3 सीसी सरसों का तेल और 35 सीसी जो है आपने स्कोर एक्स सिरप, ये आपने मिक्स करके पिला देना है एक टाइम में। ये बड़ी बकरी के लिए, ये बड़े बकरे के लिए। फिर आप 2 टाइम पिलाएं, इसी तरह तीसरे टाइम पिलाएं, इंशाल्लाह ये तीनों टाइम में ठीक हो जाएगा। और अगर आप जामुन के पत्ते भी खिला सकते हैं तो खिलाएं, लेकिन जैसे ही बकरों और बकरियों को मोशन लगे आपने उनको दाना किसी भी किस्म का नहीं खिलाना। आपने उनको घास पे लेके आना है। आपने उनको डायरेक्टली घास पे लेके आना है। पहले तो वो घास भी शायद ना खाए, जिनका बहुत ज़्यादा मोशन लग जाते हैं, हेड डाउन कर लेती हैं बकरियां। ये बकरे ज़्यादा मोशंस की वजह से डिहाइड्रेशन हो जाती है, डायरिया हो जाता है। तो इस लिहाज से ये बहुत अच्छी है। स्कोर एक्स भी अच्छा है, सल्फा डायमोडिन का भी अच्छा रिजल्ट है। तो आप कोशिश करें कि जो स्कोर एक्स है उसी हिसाब से 35 सीसी आप ले लें, स्कोर एक्स सिरप ले लें, उसमें 3 सीसी या 5 सीसी सरसों का ऑयल डाल के उसको अच्छी तरह मिक्स करके उसको एक टाइम में पिला दें। आपने इसी तरह बना के 3 टाइम पिलाना है, इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा। अगर फिर भी ना हो ठीक तो एक और साशा मिलता है, उसे कहते हैं डायरोबान के नाम से। डायरोबान, डायरो से मुराद डायरिया, ये डायरिया से लिया गया। डायरोबान के नाम से साशे 12 से 15 रुपए का साशे मिलेगा। आपने एक साशे आधा लीटर पानी, 500 ml या आधा लीटर पानी में आपने एक साशे डालना है डायरोबान का। डायरोबान का एक साशे वो डालना है और आपने एक साशे डालना है ORS का, निमकोल भी कहते हैं जिसको। आपने ये उसको अच्छी तरह मिक्स करके उसको पिलाना है। आपने दूसरा सादा पानी उसको नहीं पिलाना। ये इंशाल्लाह ये दूसरी खुराक में ही उसको आराम हो जाएगा डायरोबान से। बहुत अच्छा और आजमुदा फार्मूला है। तो पहले कोशिश करें कि जानवरों को थोड़ा सा, अब गर्मियाँ आने वाली हैं, आजकल तो बारिशें चल रही हैं, जैसे ही फुल गर्मी आ जाए, टेम्परेचर 40+ हो जाए, 45 पर चला जाए, तो कोशिश करें एक टाइम पे आप उनको पानी वाला पाइप लगा के, मोटर चला के आप उनके ऊपर पानी का छिड़काव कर दें ताकि थोड़ा सा उनका टेम्परेचर डाउन हो जाए। और उसके लिए बेहतर ये होता है उनका मैदा ठंडा रखने के लिए, उनको ठंडा रखने के लिए आप और भी फार्मूले इंशाल्लाह बताऊंगा मैं कि आपने फ़िलहाल आपने ये करना है कि डायरोबान लेना है। एक साशे डायरोबान साशे लेके आपने उसको 600 ml पानी, अगर फिल्टर्ड पानी हो तो ज़्यादा बेहतर है। आधा लीटर 500 ml पानी, आधा लीटर पानी में आपने एक साशे वो डाल देना है और एक साशे डाल देना है ORS का। आपने उसको ये कोशिश करना है कि एक टाइम में पिला देना है। अगर एक टाइम में ना पिला सके 2-3 घंटे के वक्फे से उसको पिला दें, ठीक है। फिर आपने ये 2 साशे आपने इस तरह आधा लीटर 2 दिन में 2 दफ़ा पानी बना के उसको पिलाना है। इंशाल्लाह तीसरी दफ़ा पिलाने की ज़रूरत भी नहीं आएगी, नौबत नहीं आएगी। अगर आ जाए तो फिर
उसको पिला दीजिएगा। अगर इन सारे टोटकों से भी आपको लगे कि ये जो है उसको आराम नहीं आ रहा, उसके मोशंस नहीं रुक रहे, तो फिर उसको कोई वायरल डिजीज़ हो सकती है, वायरस हो सकता है। जैसे PPR में मैंने कहा था कि मोशंस लग जाते हैं, वो जब तक आप उसमें एंटीबायोटिक्स यूज़ ना करें वो सही नहीं होते। तो मैं रिपीट कर देता हूँ एक दफ़ा, स्कोरेक्स सिरप है वो यूज़ करें। आपके पास आपके फार्म पर स्कोरेक्स सिरप होना चाहिए बकरियों के मोशंस से आराम के लिए। सरसों का ऑयल भी होना चाहिए, और दूसरी चीज़ ये कि डायरोबान भी होना चाहिए। ये बहुत अहम चीज़ें हैं। देसी नुस्खा आपको बताया है कि आपने दही, ठंडा दही ले लेना है। ठंडा दही में आपने 4 से 5 सीसी जो है सरसों का ऑयल डाल के उसको अच्छी तरह फेंट के मिक्स करके बकरी को पिला दें। 2 टाइम लें। जो यानी कि जिनसे बाज़ देहातों में वेटरनरी स्टोर नहीं होते, उनको दूर से मंगानी पड़ती है मेडिसिन, उनको डायरोबान भी नहीं मिलेगा, उनको स्कोरेक्स सिरप भी नहीं मिलेगा, उनको सल्फाडाइमिडीन भी शायद अवेलेबल ना हो सके, नो स्कोर के नाम से भी मेडिसिन आती है वो भी नहीं मिल सकता। तो फिर उसका बेहतरीन तरीका है कि आपने दही लेना और सरसों का ऑयल लेना है। सरसों का ऑयल लेके आपने उनको ठंडा फेंट के पिला देना। आप ये 2 दफ़ा करेंगे, तीसरी दफ़ा इंशाल्लाह उनको आराम होगा। तो आपने कोशिश करना है कि अगर ये तो आपको मेडिकल स्टोर दूर है, वेटरनरी स्टोर दूर है, तो आप आम मेडिकल स्टोर से आपने ORS लाजमी लेना है। ORS पिलाएं ताकि उनको निढाल ना हो, उसको जनाब पेट उसका साफ़ हो सके, सही हो सके। इंशाल्लाह उम्मीद है आपको मेरा सारा टॉपिक समझ आ गया होगा। ये बकरियों के मोशन के 3 से 4 बेहतरीन हल हैं, बेहतरीन हल हैं। इनसे अच्छा हल कोई नहीं, ठीक है ना, मेरे नज़र में तो नहीं है। ठीक है, आपके पास अगर वेटरनरी स्टोर नहीं है, जामुन के पत्ते खिलाएं, एक सरसों और दही तो हर जगह अवेलेबल हो जाता है, और ORS भी हर आम मेडिकल स्टोर से मिल जाता है। तो चीज़ें हैं ये आपके पास। पहले तो आपके फार्म पर ये सारी चीज़ें होनी चाहिए। स्कोरेक्स भी होना चाहिए। डायरोबान के साशे ले लें, मेरे ख्याल में 12 या 15 रुपये का एक साशे आता है, वो 8-10 साशे लेकर रख लें, कोई इशू नहीं है। फार्म पर ये चीज़ें होनी चाहिए। मुझे उम्मीद है आपको मेरा टॉपिक आज का समझ आया होगा। इंशाल्लाह अगला जो टॉपिक है वो लेके आएंगे। इंशाल्लाह अगला टॉपिक भी मैं इंशाल्लाह आपको बताऊंगा, वो भी ज़बरदस्त टॉपिक है। वो इंशाल्लाह एज सून एज पॉसिबल आई विल ट्राई टू डू माई लेवल बेस्ट एज सून एज पॉसिबल वीडियो बना के मैं इंशाल्लाह पोस्ट करूँगा। मुझे उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी। मैं एक बार फिर रिक्वेस्ट करूँगा सबसे, तमाम भाइयों से, मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें और इसको शेयर लाजमी करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे मुस्तफ़ीद हो सकें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।